इस वक्त हम अदना पहुंच चुके हैं। इस्तांबुल से हमारा अगला पड़ाव अदना है। अभी मैं अदना पहुंचा हूं, दावत इस्लामी का यहाँ भी मरकज मौजूद है। अब हम यहाँ से उन इलाकों की तरफ रवाना होंगे गाड़ियों में कि जहाँ जलजला आया, बिलखुसूस हताई और गाजी इंटेक, कारमाश, बहुत सारे एरियाज हैं। अभी हमारे थोड़ी देर में रवानगी है इंशाल्लाह हताई की तरफ। और जो बताया जा रहा है कि जो कैफियत वहाँ बताई जा रही है, हजारों लोग इस वक्त भी मलबे के तहत दबे हुए हैं, लाखों लोग बेघर हैं, हजारों शहादतें हो चुकी हैं। जो लोग अपने घरों में हैं, अपने बच्चों के साथ है, अच्छे घरों में रह रहे, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। यकीन करें पल भर में सब कुछ चला जाता है। हमें अल्लाह की बारगाह में हमेशा शुक्र अदा करना चाहिए। हमें कुछ नहीं पता कि अगले सेकंड हमारे साथ क्या होना है। ये भाई उस वक्त वहां मौजूद थे हताई में जिस वक्त जलजला आया, उस इमारत में दावत इस्लामी के मरकज फैजान मदीना में मौजूद थे। ये बता रहे 40 सेकंड तक जिस तरह इमारत हिली है, हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि उस वक्त कैफियत क्या होगी। यानी अल्लाह ने इनको नई जिंदगी दी है, अल्लाह पाक इनको हयाती दे। लेकिन हम सब के लिए ये पैगाम है कि सामान 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। वक्त है अपने मुसलमान भाइयों की मदद करने का। आपका शोबा, आपकी दावत इस्लामी का शोबा FGRF यहाँ मौजूद है। दावत इस्लामी के अपने सेंटर्स इस इलाकों में मौजूद हैं। आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, मुस्तहिक को तलाश करना मुश्किल नहीं है, क्योंकि दावत इस्लामी वाले यहाँ मौजूद हैं, FGRF वाले यहाँ मौजूद हैं। उम्मीद करता हूँ अपना ताउन जारी रखेंगे।